अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख सकते हैं एक मोबाइल आया था इन्फिनिक्स का। इसमें चार्जिंग का मसला था। कस्टमर कह रहा था कि ये चार्ज करता है लेकिन परसेंट नहीं बढ़ाता। फिर उसने पिन ही तोड़ दी गुस्से में। तो अभी हम इसकी पिन रिप्लेस करेंगे। पहले तो इसको हम खोलेंगे। खोलने के बाद ही पता चलेगा कि क्या मसला है इसमें। और इस सेट में एक और फॉल्ट भी था, चार्जिंग के बाद और चार्जिंग के पहले भी। वो कस्टमर ने मुझे बताया नहीं था। जब वो शो करवा रहा था तो फिर मैंने देखा उसको, उस कस्टमर से पूछा। उसने कहा कि उस्ताद इसमें ये भी मसला है। तो मैंने कहा चलो इसको भी देख लेते हैं। उस फॉल्ट के बारे में भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फ़िलहाल तो हम इसकी जो है चार्जिंग पिन चेंज करते हैं। सील है, अभी सील को भी उतार लेते हैं। नहीं जी जनाब, सील भी निकल गई। अभी हम इसको खोलेंगे। यूज़र की मदद से इसको ऊपर उठा लेंगे। पहले तो इसका जो है स्ट्रिप निकाल लेंगे, मेन जो ऊपर से आ रही है नीचे चार्जिंग स्ट्रिप। अब इसका वाइब्रेटर निकालेंगे। और ये सिग्नल की वायर है वो भी निकालेंगे। जैसा कि आपको मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि इसकी जो है स्ट्रिप बहुत नाजुक होती है और इसके नीचे डायोड लगे हुए होते हैं। तो इसको जितना हो सके उतना बंदा एहतियात से बाहर निकाले, क्योंकि ये स्ट्रिप टूट भी सकती है। नीचे डायोड होते हैं वो भी टूट सकते हैं। डायोड टूटेंगे तो सेट में कोई ना कोई मसला आ जाएगा। तो आप जुड़े रहें मेरी वीडियो में, मेरे साथ इंशाल्लाह आपकी अच्छी मदद होगी। तो अब हम इसकी पिन चेंज करेंगे। ये रबड़ निकाल लें, दोबारा इस पे लगानी भी है। ये मैं तो जनाब हीट गन यूज़ नहीं करता, कम ही यूज़ करता हूँ। मैं तो इसको कटर से ही निकाल लेता हूँ। फिर हर मैकेनिक की अपनी मर्ज़ी है, जो जिस तरीके से निकाले, हर किसी का अपना टेक्निक है। मैं तो इसको ऐसे निकालता हूँ, इसको खोल के फिर काविये की मदद से इसको जो है अलग कर लेता हूँ। अभी मैं इसको निकालूँगा, देख लें। दोस्तों जितना हो सके मैं फॉल्ट आपके साथ शेयर करता रहूँगा। मेरे चैनल के साथ जुड़िए रहिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो तो आपको पता चल सके। इसी तरह वो कंप्यूटर में काफ़ी सारे फॉल्ट होते हैं आईडीएम के, और जिस नेक्स्ट फॉल्ट की मैं आपको बात कर रहा हूँ वो भी आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो मेरी नेक्स्ट वीडियो भी ज़रूर वॉच करिएगा, काफ़ी फ़ायदेमंद आपके लिए साबित हो सकती है। हो सकता है किसी दोस्त का मसला हल हो जाए या किसी के पास ये मसला आ रहा हो, तो वो इस वीडियो के ज़रिए वो उसको हल कर सकता है। चैनल में काफ़ी सारे दोस्त हैं यूट्यूब पे, वो बता रहे हैं कि वीडियोस जो होती हैं कोई फ़्लैश कर रहा है, कोई कीपैड की मदद से कर रहा है, लेकिन कोई किस तरीके से हल होती है। लेकिन इसमें तो फ़्लैश का मसला नहीं था, मैंने इसको ऐसे ही सही किया। वो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, मेरी नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा आप। इन्फिनिक्स में ये फ़ॉल्ट भी आ जाता है। कस्टमर के और मैकेनिक के दिल में यही होता है कि ये सॉफ्टवेयर का मसला है, लेकिन वो सॉफ्टवेयर का मसला नहीं था। मैंने उसको ऐसे ही सॉल्व किया है। अभी फ़िलहाल तो ये मैं पिन चेंज कर रहा हूँ, नेक्स्ट वीडियो में आपको बताता हूँ मैं।
पिन निकल गई दोस्तों। अभी इसको मैं वॉश करूँगा। पहले ही बोला था आपको, यहाँ थिनर यहाँ पेट्रोल, ट्रैक तो साफ़ करने होंगे लाजमी। और आप देख सकते हैं इसके पॉइंट अटैच हो गए थे, काविये से मैंने साफ़ कर लिए। अभी इसको वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद मैं आगे आपको बताने वाला हूँ कि वो क्या मसला था नेक्स्ट वीडियो में। फ़िलहाल तो यही चल रही है। और इसमें मैं पिन लगाने वाला हूँ अच्छी वाली स्टील में, क्योंकि वही कस्टमर जैसे पैसे देगा वैसी पिन लगेगी इसमें। आप लोग भी समझ सकते हैं मैकेनिक भाइयों, जैसी पेमेंट मिलेगी वैसी पिन लगेगी। इस कस्टमर ने पैसे अच्छे दिए थे, फिर इसमें स्टील वाली पिन लगा रहा हूँ मैं। दोस्तों सफाई आपने अच्छी तरीके से करनी है, क्योंकि जितनी अच्छी सफाई होगी टांके भी उतने उसमें सफाई आएगी टांकों में भी। तो मैं अभी पिन लगा रहा हूँ। काफ़ी दोस्त अपने मिस्त्री भाई जो हैं वो हीट गन भी यूज़ करते हैं, उससे भी निकल जाती है। लाइटर से भी काफ़ी दोस्त निकालते हैं। जैसे मैंने पहले कहा था कि हर कोई मैकेनिक अपने हिसाब से अपने टेक्निकल के लिहाज से मास्टर है। मैं ऐसे निकालता हूँ और ऐसे लगाता हूँ, जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अभी आप देख सकते हैं। पिन ख़राब होने का रीज़न मेन यही है कि आप सिर्फ एक चार्जर यूज़ करें या एक डेटा केबल रख लें जस्ट एक मोबाइल के लिए। कंपनी इतने महंगे मोबाइल के साथ चार्जर क्यों दे रही है? वो इसीलिए दे रही है कि आप जो है एक चार्जर से एक ही मोबाइल को चार्ज करें। हम क्या करते हैं, घर के सारे मोबाइल उसी चार्जर से चार्ज करते हैं, फिर सारे घर की पिनें ख़राब होती हैं मोबाइल्स की, और कोई आ जाता है उसका भी मोबाइल लगा लेते हैं। एक सेपरेट, यानी कि आपका कोई मोबाइल है उसको आप सेपरेट पिन रख के उससे चार्ज करें। इंशाल्लाह ताला आपके साथ ये मसला पेश नहीं आएगा। आप ये चीज़ जो है नोट कर लें, वरना भाई हम लोग बैठे हुए हैं, हम रोज़ी कमाने के लिए बैठे हुए हैं। आ जाएँ हम लगा के देंगे, हमारी रोज़ी है, हमने करनी है और हम करेंगे। तो अभी मैं फिर इसकी फ़िटिंग करने जा रहा हूँ। और आप देख सकते हैं कि पहले वाइब्रेटर लगाऊंगा और वाइब्रेटर लग गया, और ये सिग्नल पट्टी इसकी ये भी लग गई। अभी मैं इसको बंद कर रहा हूँ। बंद करके आपको दिखाऊंगा कि चार्जिंग में ये फ़ॉल्ट वो शो करवाएगा। वो फिर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ कि मैंने इसमें क्या किया। ये देखें दोस्तों, चार्जिंग पे लगाया और ये एरर आ रहा था। इस एरर की वजह से मोबाइल जो है चार्ज नहीं हो रहा था, ना ही ऑन हो रहा था। अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा।